Welcome class. This is your English class and I am Sarjun. And today we are learning about the story of Oedipus the King by Sophocles. So this is about the kingdom of Thebes. एक साम्राज्य है Thebes नाम का और वहाँ के राजा हैं Laius और महारानी हैं Jocasta. So they were about to have a son. They were expecting a baby. That is why King Laius and Jocasta go to the Oracle of Delphi for the prediction. एक भविष्यवाणी जानने के लिए कि बच्चा कैसा होगा क्या होगा. ये भविष्यवाणी बताने वाले के पास जाते हैं और Oracle of Delphi कहती हैं doomed to perish by the hands of his own son. इसका मतलब ये है कि वो राजा Laius, King Laius, अपने ही बेटे के हाथों मार डाला जाएगा. So after knowing all these, with that news, the King Laius tightly binds the feet of the infant Oedipus together with a pin and orders Jocasta to kill the infant. अपने बेटे को मार डालने के लिए कहता है अपनी पत्नी Jocasta को. But since Jocasta is the mother, she cannot bear to do so. She orders a slave to do so. एक अपने गुलाम को ये काम करने के लिए कहती है कि बेबी Oedipus को मार डाला जाए. But that slave takes the child to the mountain top and keeps there to die from exposure. वहाँ बेबी Oedipus को रख देता है माउंटेन में ताकि वो वैसे ही मर जाए. But a shepherd sees all these things, और वो चरवाहा it rescues infant and names him Oedipus. एक चरवाहा उसे बचाता है वहाँ से और उसका नाम Oedipus रखता है जिसका मतलब होता है swollen feet, क्योंकि King Laius उस बच्चे के पैरों को बांध देता है जिसके कारण उसका पैर swell होना शुरू हो जाता है. That is why Oedipus means swollen feet. And that shepherd takes that baby to the other kingdom, दूसरे राज्य में ले जाता है, दूसरे साम्राज्य में जहाँ उस साम्राज्य का नाम रहता है Corinth. और वहाँ के राजा हैं King Polybus and Queen is Merope. And this King Polybus and Merope both are childless. That is why after seeing this baby Oedipus, they accept it and Oedipus is adopted and raised by King Polybus and Merope as a prince. Now, when Oedipus is young, as a prince Oedipus, he hears a rumor, एक अफवाह सुनता है, कहीं सुनी बातें, that he is not their biological son, कि King Polybus और Merope उसके अपने माता पिता नहीं हैं. That is why he also dares to go to Delphic Oracle, वो भी भविष्य बताने वाली जो देवी है Delphic Oracle उनके पास जाता है और पूछता है who are my real parents, who his parents really are. And the oracle seems to ignore this question. वो जो Delphic Oracle है इसके question को ignore करती है but एक पहेली बोलती है वहाँ. And that is like this, met with own mother and shed with own hands the blood of own sire. इसका मतलब होता है कि वो अपनी माँ के साथ पत्नी के समान सोएगा और अपने ही हाथों से अपने पिता का कत्ल करेगा. द सिंस प्रिंस Oedipus नोज दैट हिज पेरेंट्स आर किंग Polybus एंड Merope, दैट इज वाई व्हाट ही डज ही बिकम्स डेस्परेट एंड ही अवॉइड्स द फोरटोल्ड फेट एंड ही लीव्स Corinth. वह Corinth छोड़कर चला जाना चाहता है ये सोचकर कि Polybus और Merope उसके अपने माँ बाप हैं और अगर वो दूर चला जाएगा उनसे तो उनको हानि नहीं पहुँचा पाएगा as the Delphic Oracle predicted. Therefore, he leaves Corinth and moves towards Thebes. Thebes kingdom में जाना चाहता है वहाँ के लिए निकल पड़ता है. And on the road to Thebes, he meets Laius. जब वो रास्ते पर होता है तो Laius, the King Laius, who is true father of Oedipus, उससे मुलाकात होता है रास्ते पर. आमने सामने एक दूसरे का रथ है.
and unaware of each other's identity, both quarrel over whose chariot has right of way. क्योंकि वो एक दूसरे को नहीं जानते हैं, बचपन में ही किंग लेयस ने अपने न्यू बॉर्न बेबी को, who was Oedipus, मार डालने के लिए ऑर्डर दिया था. That is why Laius doesn't know who Oedipus is, and Oedipus doesn't know who Laius is. क्योंकि बचपन में ही वो उससे दूर चला गया था. And in this quarrel, Oedipus throws King Laius down from the chariot and kills him. अपने पिता Laius को मार डालता है अनजाने में और किंगडम Thebes की ओर चल पड़ता है. But at the entrance of Thebes, there was an animal who is called Sphinx. एक एनिमल मिलता है Thebes के प्रवेश द्वार पर, और जो आधा लायन है, हाफ लायन हाफ वूमेन, और हाफ उसका पंख निकला हुआ है ईगल के जैसा. और वो क्या करता है, जितने भी लोग Thebes आते हैं उनसे एक रिडल, एक पहेली पूछता है. अगर उस पहेली का जवाब नहीं दे पाते हैं तो उनको खा जाता है, उनको मार डालता है. सो नाउ दिस वॉज द टाइम ऑफ रिडल ऑफ दिस Sphinx. एंड द रिडल फॉर प्रिंस Oedipus वॉज, वॉट इज द क्रीचर दैट वॉक्स ऑन फोर लेग्स इन द मॉर्निंग, टू लेग्स एट नून, एंड थ्री इन द इवनिंग. बट लकीली प्रिंस Oedipus आंसर्स द रिडल, एंड दैट वॉज द मैन, द लाइफ स्पैन ऑफ मैन फ्रॉम द बर्थ टू द डेथ. नाउ व्हेन Oedipus answers the riddle, solves the riddle, Oedipus gets a reward for freeing the Thebes from Sphinx curse. उस जानवर के श्राप से मुक्त कर देने के लिए उसे एक रिवॉर्ड मिलता है, और जो था Thebes में उसे राजा बनाया जाएगा, और जो क्वीन होंगी वो उनकी क्वीन बन जाएंगी. इस तरह ही इज रिटर्न टू Thebes एंड Oedipus becomes king, and the queen Jocasta, who is actually the biological mother of Oedipus himself, unknowingly Jocasta becomes the queen of Oedipus, and now Oedipus is king and Jocasta is the queen of Oedipus. Now after some time a plague comes in their kingdom, एक महामारी आती है, और जो महामारी आई वो इसीलिए आई एज अ रिजल्ट ऑफ किंग Laius डेथ बीइंग अनसॉल्व्ड, क्योंकि वहाँ के राजा Laius मार डाले गए थे और उसका कोई आंसर नहीं मिल पा रहा था कि कौन मारा, क्यों मारा, कैसे मारा. सो दैट प्लेग केम देयर. नाउ Oedipus एज अ किंग नाउ वाउस टू फाइंड द मर्डर, वो शपथ लेता है Oedipus कि मैं उसे ढूंढ निकालूंगा जिसने भी यहाँ के प्रीवियस किंग को मारा है. दैट इज वाई ही कॉल्स ए मैन Tiresias, एंड Tiresias इज ब्लाइंड, वो अंधा है. Oedipus asks हेल्प ऑफ Tiresias, और Tiresias Oedipus की बातों को मानने से इनकार कर देते हैं, और Oedipus उसके इस रिफ्यूजल से गुस्सा हो जाता है और ब्लेम करता है Tiresias को. ही मस्ट बी कंप्लिसिट इन द मर्डर, वो शायद किंग Laius के मर्डर में इन्वॉल्व होगा. और ये बातें सुनकर के वो ब्लाइंड Tiresias गुस्से में कहते हैं Oedipus हिमसेल्फ इज द मर्डर, Oedipus ही किंग का मर्डरर है, किंग को मार डालने वाला व्यक्ति है. Now, Oedipus comes to know that this blame has been given indirectly from a man who is Jocasta's brother, Creon. Creon ने Tiresias को ये सब कहने के लिए कहा होगा, ऐसा समझता है. But Jocasta, Queen Jocasta, comforts Oedipus. वो कहती है कि उस ब्लाइंड Tiresias की बातों को नहीं मानो, मत मानो, क्योंकि ऐसा बहुत प्रेडिक्शंस हुआ था, देयर वाज ओरेकल, भविष्यवाणी थी जो कि कभी पूरी नहीं हुई. बिकॉज दैट ओरेकल वाज, वो भविष्यवाणी क्या थी जो पूरी नहीं हुई, कि Laius वुड बी किल्ड बाय
his own son. लेकिन लेयस के सन को तो मार डाला गया, और किंग लेयस कहीं जा रहा था और रास्ते में बैंडिट्स मिले और बैंडिट्स ने उन्हें मार डाला। तो ये भविष्यवाणी पूरी नहीं हुई कि लेयस को उसके बेटे के द्वारा मारा जाना हो। सो दैट इज़ वाई डोंट बिलीव इन ऑल दोज ओरेकल, भविष्यवाणी पर बिलीव मत करो, जकोस्टा ने एडिपस को कहा। नाउ ए मैसेंजर कम्स फ्रॉम कोरिंथ, और वो मैसेंजर एडिपस किंग को ये बताता है कि उसके पिताजी मर चुके हैं, उसके पिताजी मतलब कोरिंथ में जो किंग पोलिबस थे वो मर चुके हैं। और एडिपस ये समझता है कि डेल्फिक ओरेकल की जो भविष्यवाणी थी वो तो अब झूठी साबित हुई, जिसने कहा था कि उसके पिता उसके हाथों मार डाले जाएंगे। बट फर्दर मैसेंजर डिस्क्लोजेस दैट एडिपस के असली माता पिता तो लेयस और जोकास्टा हैं, और पोलिबस और मेरोपी वो बस एडिपस का लालन पालन किए थे। तो इस तरह अब एडिपस की जो क्वीन है जो कि जोकास्टा है, दैट मीन्स एडिपस इज लिविंग विथ हिज ओन मदर लाइक हिज वाइफ। देयर एडिपस कमिट्स ए सिन एंड दैट सिन इज कॉल्ड इंसेस्ट, दैट मीन्स इलीगल सेक्स बिटवीन मेंबर्स ऑफ द सेम फैमिली। एंड एडिपस हैज कमिटेड दिस सिन कॉल्ड इंसेस्ट बाय having illegal contact with his own mother. Oedipus is king now and Oedipus queen is Jocasta. Both are mother and son. So one more sin was committed there. Unknowingly, when Oedipus was coming to Thebes, he visited King Laius on the road and they quarreled and he killed the King Laius. And he killed his own father, which sin is also called patricide, the crime of killing own father. So this way, it was his tragedy that he killed his own father and he is living like husband and wife with his own mother. So this was his greatest tragedy. And after knowing all these things, as a result, what happens? Oedipus blinds himself, plunging sharp object into his own eyes. Oedipus अपने आँखों को नुकीले चीज से फोड़ डालता है. And what happens to Jocasta? When Jocasta comes to know that she is living with her own son like a husband and wife. So Jocasta commits suicide by hanging herself, and Oedipus keeps lamenting. And at last, when everything is revealed, Oedipus curses himself and fate before leaving the stage. And as I told you, when Jocasta enters the house, she runs to the palace bedroom and hangs herself there. And giving a cry, Oedipus takes her down and removes the long gold pins that held her dress together before plunging them into his own eyes in despair. There were other characters also. Oedipus' two daughters. Oedipus ki do betiyan bhi thi, jo ki Jocasta se thi. While they were living like husband and wife. To Jocasta ki do betiyan jo Oedipus se thi, जिनका नाम था एंटिगन एंड इस्मेनी, वो एडिपस की हाफ सिस्टर्स थी, क्योंकि वो खुद जोकास्टा का बेटा था। अब इनसे जो बेटियां हुई वो तो उनकी हाफ सिस्टर्स हुई और हाफ डॉटर हुई। उन्हें बाहर भेज दिया जाता है और वो अपनी जिंदगी को इसी कर्स में, इसी श्राप में, इसी ट्रेजेडी में बिताता है, और ऐसे ही इसका ज़िंदगी ख़त्म हो जाए। थैंक यू वेरी मच फॉर लिसनिंग दिस स्टोरी। आई होप ये स्टोरी आप लोगों को समझ में आया होगा, और अगले वीडियोस में हम अभी स्टोरी ऑफ एडिपस द किंग के थीम्स वगैरह, एडिपस एज ए ट्रेजिक हीरो, एडिपस एज ए ट्रेजिक किंग वगैरह डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में बने रही,
और थैंक यू वेरी मच. आई एंड द लेक्चर हियर. थैंक यू.